नमस्कार दोस्तों। तो मैं आज आपके साथ अपना टाइपिंग एक्सपीरियंस शेयर करने जा रहा हूँ। तो मेरा टाइपिंग टेस्ट जैसे कि 30 जुलाई को था 9 बजे। तो मैं वहाँ पे 8:30 बजे के करीब पहुँच गया था। और जो है मेरा सेकंड ग्रुप में नंबर था। तो मेरा जो है लैब में नंबर पड़ा 10 बजे के करीब। और जो है जैसे ही आपको वहाँ पे भेज दिया जाएगा, तो सबसे पहले आपको उसमें 3-3 की अंडरलाइनिंग कर लेनी है। और साथ में ऐसे वर्ड देखने हैं जो सेम टू सेम मैच कर रहे हो। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो, टू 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 यहाँ पे जो है 3 बार आ रहा है। ये देखिए, यहाँ पे मैं बताता हूँ, टू टू टू। मतलब यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा लोगों की लाइन स्किप होने के चांस है। तो जब भी आपको आपका जो है टाइपिंग पेपर मिलेगा, तो उसको फटाफट देख लीजिए और जो सेम टू सेम वर्ड है उनको अंडरलाइन कर लीजिए। इससे जो आपको लाइंस की जो भी प्रॉब्लम है वो नहीं रहेगी और आप आसानी से अपना टाइपिंग टेस्ट निकाल लोगे। तो मैं अपने टाइपिंग टेस्ट की बात करूं तो मैंने जो है, आप देख सकते हो, ये मेरा टाइपिंग टेस्ट है। मैंने टोटल जो है 1950 के करीब स्ट्रोक निकाले हैं, जो कि आप देख सकते हो। 1693 प्लस 198, और यहाँ हेल्ड तक मैंने कंप्लीट किया हुआ है, आप देख सकते हैं। और मिस्टेक की बात करूँ तो मेरी मिस्टेक रही है 6 से 7 के अंडर मेरी मिस्टेक रही है। जो आप देख सकते हो मैंने अंडरलाइन किया है, ये मेरी मिस्टेक है। तो जब भी आपको वहाँ पे टाइपिंग पेज मिले, तो आपको नर्वस नहीं होना है। आपको जो है फटाफट अपना पेज देखना है और जो जो आपको अंडरलाइन करना है वो जल्दी जल्दी से अंडरलाइन कर लेना। और जो है इस बार आप देखोगे तो लॉन्ग स्पेलिंग काफ़ी ज़्यादा आ रही है, तो आपको ज़्यादा प्रैक्टिस सिर्फ लॉन्ग स्पेलिंग पे करनी है, क्योंकि वहाँ पे अगर आपकी मिस्टेक होती है तो आपको ज़्यादा पेनल्टी पड़ सकती है। जैसे कि मान लो कोई वर्ड जिसमें कि 10 स्ट्रोक है, तो अगर आपका एक स्ट्रोक, वो एक वर्ड गलत हो जाता है, तो आपके जिसमें 10 स्ट्रोक है तो वो 2 वर्ड काउंट हो गए। तो इस तरह देख सकते हैं। और वहाँ पे जब भी आप जाएं तो अपना रिलैक्स रहें, पानी की बोतल साथ में रखें, और लैब में जाने से पहले नर्वस ना होइए। जैसे ही आपको पेपर मिलता है आराम से देखिए, उसमें आपके स्क्रीन में जो भी इंफॉर्मेशन दी गई है, रोल नंबर, आपका डेट ऑफ बर्थ, वो सब फिल कीजिए। और जब वो स्टार्ट टाइपिंग टेस्ट बोलते हैं तब वहाँ पे क्लिक कीजिए। और जो है टाइपिंग टेस्ट इस बार काफ़ी इजी आ रहा है, क्योंकि इस बार ना आप देख सकते हो कोई ना नंबर दिखाई दे रहा है इस पैसेज में, सिर्फ कैपिटल लेटर और लॉन्ग वर्ड है। तो इन पे ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करें।